आप जो मेरे पीछे देख रहे हैं वो साइबेरियन बर्ड्स है। ये साइबेरिया से आते हैं। जब वहां पर ठंड बहुत बढ़ जाती है तब ये प्रयागराज आते हैं। कहा जाता है कि 4000 से 5000 किलोमीटर की यात्रा तय करके प्रयागराज आते हैं। साइबेरियन बर्ड्स जो इतनी दूर से आते हैं केवल एक उम्मीद और खुद पर विश्वास के साथ, जो उनको उनकी यात्रा पूरी कराता है। और जब ये लंबे सफर के बाद भारत पहुंचते हैं तो एक बात साफ हो जाती है कि अगर ये नाजुक से पक्षी इतना लंबा सफर तय कर सकते हैं तो आप और हम क्यों नहीं। उड़ना है तो डर को नहीं, अपने सपनों के साथ उड़िए। डिस्टेंस मैटर नहीं करता, मैटर करती है आपकी हिम्मत।